सुंदरगढ़ जिला राजगांगपुर रे गोटे परिवार चारि जनक मृत्यु घटना आसिला पोस्टमार्टम रिपोर्ट। डाक्टर कहते श्वास रुद्ध होई चारि जनकर मृत्यु होई थाई पारे। विष पी आत्महत्या करिथिबार कोनोसी प्रमाण मिली नथिबा पोस्टमार्टम करिथिबा डाक्टर जगदीश टप्पो कहते। गतकाली आईटी कॉलोनी रे एक बंद घर गोटे परिवार बापा माँ और दुई छुआ मृतदेह उद्धार होता। 2 दिन पूर्व घर बंद थिबा बेले गतकाली दुर्गंध हेबारु पुलिस को खबर देथिले स्थानीय लोके। सोईथिबा अवस्था खट उपरु समस्त मर शरीर उद्धार होता। खट तले अंगार थिबा गोटे बाल्टी जबत होता। कहुযাଉଛି राति निया लगाई सोईथिबा बेले धुआं रे श्वास रुद्ध होई सेमानकर जीवन जाइछि। पुलिस घटनार तदंत भी जारी रखिछि। लगुच श्वासरोध है भाया लगुच सब आम माने तार खाद्य नड़ी तो किसी पाइलुनि सेमती था गुड़ाक आउ डिटेलटा सब विसरा फिसरा रखाई माने एग्जामिनेशन है जना पड़ो डिटेल किसी तो लगुनि स्टोमाक भी किसी ना पॉइजनिंग किसी लगुनि पाखापाखि 24 घंटा पर सीजनाल से गुड़ाक 24 घंटा रु 48 घंटा तो डिकम्पोज होगा स्टार्ट हो गुड़ाक। इस संपर्क में अधिक सूचना पाई फोन लाइन रे अछंती सुंदरगढ़ रिपोर्टर देवव्रत जेना। देवव्रत वर्तमान जहाँ अपडेट सूचना रही जे गतकाली जो मृतदेह मिलता गोटे बंद कोठरी 4 जनक मृतदेह मिलता राजगांगपुर आईटी कॉलोनी रे, तो वर्तमान से आत्महत्या नुहे बरं से श्वास रुद्ध होई मृत्युवरण करथिबा वर्तमान पोस्टमार्टम रिपोर्ट जहाँ कहूची ए संपर्क कौन अधिक सूचना आपनकर हस्तगत होईछि? निश्चित भाव देखु गतकाली जो एक रहस्य जनित मृत्यु होता 4 जनकर तार आज तार पर्दा हटी ये जो 4 जनकर मृत्यु आत्महत्या नुहे श्वासरुद्ध बोलिकी जे शव व्यवच्छेद करते राजगांगपुर डाक्टर सी स्पष्ट भाव में कहते श्वास रुद्ध मृत्यु होती। किंतु अन्यपटे जदि आम देखा जो पारिपार्श्विक स्थिति रही जो घरे माने रोहुतिले से घरे वेंटिलेटर रही एवं किभली भावे केते धुआं हैला जे से माने श्वासरुद्ध हेई 4 जन मृत्युवरण कले ताहा ही सबुठारु बड़ प्रश्न। किंतु पुलिस वर्तमान पर्यंत से नहीं कौन प्रकार तदंत करी नहीं। किंतु जो स्थानीय लोक मध्य जो रही आईटी कॉलोनी आम कथा होतलु तांकर मध्य कहवा कथा जे जदि डाक्टर कहते श्वासरुद्ध मृत्यु होती किंतु यह सहजरे ग्रहण करि पारु नाहु। एथिपाई ग्रहण करा जाई पारु नाही जे 2 जन वयस्क थिले एवं किभली भाबे से माने जानि पारिला एवं केते धुआं हेतिला जे से धुआं रे से माने 4 जनकर श्वासरुद्ध होइकरी मृत्युवरण करछि। एणु पुलिस ठीक भाबे सठिक भाबे तार तदंत करू एवं जदि कोन हेछि घटना तार पर्दाफाश करू बोली कि स्थानीय जो पड़ोसी माने रहिछन्ति तांकर कहवा कथा। देवती बहुत बहुत धन्यवाद देवव्रत जहाँ सूचना दौले जे आत्महत्या नुहे बरं श्वास रुद्ध होई राजगांगपुर गोटे परिवार जो 4 जनक मृतदेह उद्धार होता से मृत्यु होती यह पोस्टमार्टम रिपोर्ट रु स्पष्ट होती। तेबे किपरि श्वासरुद्ध होई से मृत्यु है और धुआं केते मात्रा थिला जहाँफल से श्वासरुद्ध हेले से विषय वर्तमान पुंखानुपुंख तदंत चलाई पुलिस।